पूछते हैं कि ये मैं शायरी कैसे बनाता हूँ। इतना दर्द है दिल में, फिर भी कैसे लिख पाता हूँ। अब क्या बताऊँ उन्हें दास्तां मैं अपने सालाना सफर का। पहले पूरी तरह बर्बाद हुआ मोहब्बत में, फिर जाके इस जहां ने कदर की। सीधा साधा था मैं, मोहब्बत से कोसों दूर रहता था। गरीब था मैं, मगर अपनी ही मस्ती में चूर रहता था। बचपन से मैंने एक ही सपना देखा था कि मैं इंजीनियर बनूंगा, चाहे कितनी ही मेहनत करना पड़े मुझे, पर मैं अपने घर वालों का नाम रोशन करूंगा। क्लास 10 तक पहुंचा तो मेरे सपने और जवान होने लगे थे। ये बच्चा जरूर कुछ करेगा। मेरे टीचर भी मुझ पर मेहरबान होने लगे थे, मगर वक्त बुरा आया। शायद गरीब को सपना देखने का इजाजत नहीं, और मेरे सपने भी मेरी गरीबी में कहीं खो गए। जैसे तैसे 10 साल बीत गया, मैं फिर अपने रंग में लौटने लगा और अपने इंजीनियर बनने के धुन में खोने लगा। ITI कॉलेज के बाहर मैंने एक लड़की को देखा। उसका नाम सुहाना था। उसको देखते ही उसे देखता रह गया, मानो उसको देखने के सिवा मेरे पास और कोई काम न था। किस्मत बुरी थी या अच्छी मालूम नहीं, मगर उसने ही एक दिन मेरी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया था। उस वक्त तक मैंने किसी लड़की से बात तक न की थी, पर उस दिन न जाने क्यों मैंने हाँ में सर हिलाया था। वक्त बीतता गया, वो अब मुझसे दिल की हर बात कर लेती थी। कोई शायरी सुनाता तो हंस देती थी। हर रोज हम लोग एक दूसरे को खत लिखा करते थे। उसके प्यार में पागल सा हो गया, सब कुछ भूलकर उसके ख्यालों में खो गया। कुछ ही दिनों में हम दोनों एक दूसरे के बन गए थे, जीना नहीं एक दूसरे के बिना, ऐसे ख्याल दिल में पल गए थे। रात रात भर मुझे वो सोने ना देती थी, खुद तकलीफ में होती पर वो मुझे रोने ना देती थी। अक्सर कहती थी मुझसे, मैं तुम्हारे बिना जी ना पाऊंगी, 2 पल की जुदाई तो सह लेती हूँ, मगर पूरी जिंदगी इस जुदाई का जहर पी ना पाऊंगी। फिर आया वो दिन जो हर आशिक की किस्मत में जरूर होता है। सच्चा प्यार हर बार कुर्बानी देने के लिए मजबूर होता है। वो पास आई मेरे तो घुट पानी पीकर बोली, जान मुझे भूल जाओ, इस महीने उठने वाली है डोली, हो सके तो माफ करना, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। कर लूंगी शादी, मैंने मान ली है उनकी बात जो मेरे पापा ने कही है। सुनना था इतना, मुझ पर आसमान टूट पड़ा था। वो रो रही थी मुझसे लिपट कर और मैं चुपचाप खड़ा था। उसने भी घर बसा लिया, किसी गैर को अपना हमसफर बना लिया। बिखर गया मेरा प्यार, खता बस इतना था कि मैं गरीब था, या शायद उसके जात का ना था। दिल टूट गया था जीने से। 14 फरवरी 2010 का वो दिन मुझे आज भी याद है। मैंने जहर खा लिया था। मौत को अपनी महबूब बनाकर मैं उसकी आगोश में सोने जा रहा था, पर शायद मौत की सजा भी मेरे लिए कम थी, इसलिए मेरे दोस्तों ने मुझे बचा लिया था। उस दिन हमें महसूस हुआ उसके सिवा बहुत लोग हैं जो हमसे प्यार करते हैं। मैंने पहली बार अपने माँ पापा की आंखों में आंसू देखा। मैंने अपने अपनों के लिए झूठी खुशी में जीना सीख लिया। सबके सामने झूठा मुस्कान मुस्कुराकर अपने आंसुओं को पीना सीख लिया। मगर दिल का दर्द जब हद पार करता था, उसकी यादों में अकेले हर पल मरता था। उसकी बदनामी के डर से अपना हाल दिल किसी को कह ना सकता था, और उसकी यादों को सीने में दबाए जिंदा रह भी ना सकता था। फिर मैंने कलम और कागज को अपना हथियार बनाया। खुद को गुमनामी में रखकर मैंने अपने दिल का दर्द शायरी के जरिए सबको सुनाया। कुछ लोग हंसते हैं मेरी शायरी सुनकर, मेरा मजाक बनाते हैं, मगर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मेरे किस्सों में अपनी कहानी को पाते हैं। आज मेरे दर्द का सरूर जमाने में क्या खूब छाया है। बस इतनी सी कहानी की वजह से मेरा पागल शायरों में नाम आया है। आज मेरे पास सब कुछ है, बस उसकी कमी है। मैं आज भी उससे उतना ही मोहब्बत करता हूँ, और इसलिए नहीं कि कोई और नहीं मिली, इसलिए कि उसकी यादों से फुर्सत ही नहीं मिलता। मैं उसे पाना नहीं चाहता,
मैं चाहता हूँ कि वह वापस लौट कर आए, वो अपनी जिंदगी में बहुत खुश रहे, हर पल हर लम्हा उसके साथ मुस्कुराए। अगर आपने किसी से सच्चा प्यार किया है ना, तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।